जब पूरे ख्वाब और सैकड़ों यादें लिए ये जिस्म करवट मोड़ ना पाए। ਇਹ ਬੁਝ ਲਓ ਤਾਂ ਦੋਸਤੀ ਤੁਹਾਡੀ ਮੁਰੀਦ ਰਹੇਗੀ। मुबारक ये आफ्ताब सच है, तेरे ते एतबार नहीं कीता जा वे महताब की रातों फिर तो मोहब्बत हो गई। ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੇਰਾ ਕਿੱਸਾ ਹੈ ਕਿਹੋ ਜਿਹਾ ਲੱਗਾ। एक नफस आएगा जब रात की गिरती चादर को सहर का पैगाम ओढ़ ना पाएगा, जब पूरे ख्वाब और सैकड़ों यादें लिए ये जिस्म करवट मोड़ ना पाएगा, जब चुपती किरणें इन आँखों को खोल ना पाएंगी, तुम्हारे लाख बुलाने पर भी ये नगमे बोल ना पाएंगी। एक नफस आएगा जब सामने बैठा एक कफ्न होगा जिसमें ये परिंदा फिर आखिरी उड़ान लेकर दफन होगा। कभी मेरी चुप्पी को दिल पे नहीं लगाया, हो सके तो मेरी बातों को भी मत लगाना। तुम्हारी दी तन्हाई का वास्ता मेरे जनाजे पर आंसू मत बहाना। किसी को मुझ पर एतबार होगा शायद तब भी मेरी मौजूदगी का एहसास बरकरार होगा, तो किसी को मेरी मौत फजूल लगेगी शायद तब भी मेरे इकरार का इंतज़ार होगा। थोड़ी खुदगर्ज भी हूँ मैं, समय बीत जाए फिर भी ये नादान दिल अल्फाज पर फिदा हूँ। खुदा करे मेरे जनाजे को कंधा देने के लिए मेरे करीबी जिंदा हूँ। शायद बीती गलतियाँ सुधार ना पाओगे पर तुम्हारी दी माफ़ी कबूल कर लूँगी। शायद मेरा हिसाब चुका ना पाओगे अपने दिए आंसू वसूल कर लूँगी। माना कि कई वादे रह जाएंगे समय के साथ वो भी बह जाएंगे, जब टूटता तारा अपनों से दगा कर जाएगा और ये मुनफरिद जिस्म मुर्दों का सगा बन जाएगा। मिलों तय किए थे रास्ते, मिलों तय किए थे रास्ते, ऊंचाइयाँ मेरा ज़मीर ना बन पाई। लाख खोदा जिन मंजिलों में मेरे कफन की ज़मीन ना बन पाई। फिरोज़ नवस इन जुनूनी इरादों में थोड़ा सुकून होगा। फुर्सत मिले तो जनाजे पर आ जाना, वरना ऊपर देकर 2 आंसू बहा देना और तुम्हारा अलविदा कबूल होगा, तुम्हारा अलविदा कबूल होगा। थैंक यू सो मच। ਹਾਲ ਪੁੱਛੋਗੇ ਤਾਂ ਠੀਕ ਹੈ ਹੀ ਕਹਾਂਗੇ, ਹਾਲ ਪੁੱਛਿਆ ਤਾਂ ਠੀਕ ਹੈ ਹੀ ਕਹਾਂਗੇ, ਪਰ ਉਸ ਠੀਕ ਵਿੱਚ ਕੀ ਕੁਝ ਠੀਕ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਬੁਝ ਲਓ ਤਾਂ ਦੋਸਤੀ ਤੁਹਾਡੀ ਮੁਰੀਦ ਰਹੇਗੀ। ਸੋ ਪਹਿਲਾਂ ਤੇ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਬੁੱਕ ਚੋਂ ਹੀ ਇੱਕ ਪੋਇਮ ਬੋਲਾਂਗੀ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਦੀ। ਸੋ ਇਟ ਇਜ਼ ਅ ਕਲੋਕ ਆਫ ਇਨਵਿਜ਼ਿਬਿਲਿਟੀ। ਇਸ ਜਸਟ ਰਿਪਰੈਜ਼ੈਂਟੇਸ਼ਨ ਕਿ ਜਸਟ ਲਾਈਕ ਵੀ ਆਲਵੇਜ਼ ਆਨਰ ਦ ਡੈਡ, ਕਿ ਉਹ ਜਦੋਂ ਚਲੇ ਜਾਂਦੇ ਆ ਵੀ ਰਿਮੈਂਬਰ ਦੈਮ ਇਨ ਆਲਵੇਜ਼ ਗੁੱਡ ਥਾਟਸ, we forget all their sins. So I would also want like to live in a shroud of mystery for maybe a day only. So it is related to that cloak of invisibility. So it is, I would like to buy a shroud if you can show me one. No, not for the dead, I want it for myself. No, I am not dying, not willingly as of now. I wanted to cover my existence for a short while so I can live just like the dead do, in the thoughts, prayers and tears, always near yet still so far away, faceless, invisible and inconspicuous, yet always around. So I can do what my heart desires, still not be judged by them. For who cares what the invisible does? They can approve or despise only that which is visible. They can approve or despise only that which is visible, while the unrevealed acts escape their assumptions. I want to stay that way. I want to stay that way, hidden, concealed and unseen, in a shroud of mystery. Will you stitch one such for me? Thank you. So the ਨਾਲ ਹੀ ਹੈ, it's bear it all. Today I spilled a lot of words, words that I intended to keep hidden, which should have never seen the light of day. Today they lie exposed, in the line of everyone's gaze. There they are, exposed and revealed, open to be disclosed, ready to be spoken out, yet they are soundless. Yet they are soundless, hence seemingly lifeless. For I may have borne them, I have not spoken them out. Is it my frailty that though I can conceive words, I can't speak them out? So all my words forced out by me remain just wordless. Thank you.
ਪੰਜਾਬੀ ਦੀ ਮੈਂ ਤਿਆਰ ਤੇ ਹੋਰ ਕੀਤੀ ਸੀ, ਬਟ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੁਣੇ ਇੱਕ ਮੈਮਰੀ ਸ਼ੋ ਹੋ ਰਹੀ ਸੀ ਮੇਰੇ ਫੇਸਬੁੱਕ ਤੇ, ਆਈ ਰਿਟਨ ਅ ਪੋਇਮ 18 ਦਸੰਬਰ 2020 ਨੂੰ। ਇਟ ਵਾਜ਼ ਦ ਟਾਈਮ ਆਫ ਨਹੀਂ, ਆਪਣੇ ਜਦੋਂ ਕਿਸਾਨ ਮੋਰਚਾ ਸੀ। ਸੋ ਕਿਸਾਨ ਮੋਰਚਾ ਦਾ ਮੈਂ ਮੰਨਦੀ ਹਾਂ ਕਿ ਪੋਲੀਟੀਕਲੀ ਔਰ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਰੈਵੋਲੂਸ਼ਨਰੀ ਕਾਫੀ ਰੈਲੇਵੈਂਟ ਸੀ। ਇਟ ਵਾਜ਼ ਕਨੈਕਟਡ ਟੂ ਆਰਟ ਆਲਸੋ, ਬਿਕੋਜ਼ ਉਸ ਟਾਈਮ 'ਤੇ ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਕਾਫੀ ਕੁਝ ਲਿਖਿਆ ਪੜ੍ਹਿਆ ਗਿਆ, ਔਰ ਫੋਟੋਗ੍ਰਾਫੀ ਐਂਡ ਪੇਂਟਿੰਗਸ ਸੋ ਕਰਕੇ ਦਰਸਾਇਆ ਗਿਆ। ਸੋ ਇਟ ਮਾਈਟ ਬੀ ਅ ਫੋਰਗੋਟਨ ਮੈਮਰੀ, ਬਟ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਕਿ ਲੈਸਟ ਵੀ ਫੋਰਗੈਟ, ਕਿ ਇਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਅਸੀਂ ਭੁੱਲ ਜਾਈਏ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਯਾਦ ਉਹਦੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਮੇਰਾ ਹਾਈਲਾਈਟ ਹੋ ਰਿਹਾ ਸੀ ਇਸੇ ਟਾਈਮ 'ਤੇ, ਇਸ ਲਈ ਉਹ ਮੈਂ ਕਰ ਰਹੀ ਹਾਂ ਕਿ ਜਦੋਂ ਸ਼ੁਰੂਆਤੀ ਦਿਨਾਂ ਸੀ ਉਦੋਂ ਦੇ। ਸੋ ਇਹ ਸੀ ਕਿ ਅੱਜ ਰਾਤ ਗਰਮ ਰਜਾਈ ਲੈਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਇੱਕ ਵਾਰ ਉਹਨਾਂ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਬਾਰੇ ਸੋਚ ਲੈਣਾ ਜੋ ਪੋਹ ਦੀ ਇਸ ਹੱਡ ਤੋੜਵੀਂ ਠੰਡ ਵਿੱਚ ਤਰਪਾਲਾਂ ਹੇਠ ਕੰਬਲ ਦੀ ਬੁੱਕਰ ਮਾਰ ਕੇ ਬੈਠੇ ਹਨ। ਦਿਨੇ ਤਾਂ ਜੁੜ ਪੈਂਦੇ, ਲੰਗਰ ਖਾਂਦੇ, ਹੱਸਦੇ ਜਾਂ ਮਾਲਸ਼ਾਂ ਕਰਾਉਂਦੇ, ਪਰ ਰਾਤ ਨੂੰ ਸ਼ੀਤ ਬੁੱਲੇ ਆਪਣੀਆਂ ਬੁੱਢੀਆਂ ਹੱਡੀਆਂ 'ਤੇ ਸਹਿੰਦੇ ਹਨ। ਹਾਂ, ਵੇਖਣ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਬੇਸ਼ੱਕ ਮੇਲਾ ਜਿਹਾ ਲੱਗਦਾ ਹੋਵੇ, ਉਦੋਂ ਕਾਫੀ ਕਹਿ ਰਹੇ ਸੀ ਕਿ ਇੱਕ ਮੇਲੇ ਦਾ ਮਾਹੌਲ ਹੈ ਔਰ ਬੜੇ ਵੰਨ-ਸੁਵੰਨੇ ਲੰਗਰ ਲੱਗ ਰਹੇ ਹਨ। ਤਾਂ ਹਾਂ, ਵੇਖਣ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਬੇਸ਼ੱਕ ਮੇਲਾ ਜਿਹਾ ਲੱਗਦਾ ਹੋਵੇ, ਪਰ ਇਹ ਉਹ ਕੌਮ ਹੈ ਜੋ ਛੋਟੇ-ਛੋਟੇ ਸਾਹਿਬਜ਼ਾਦਿਆਂ ਅਤੇ ਮੁਕਤਿਆਂ ਦੀ ਸ਼ਹਾਦਤ ਨੂੰ ਵੀ ਜੋੜ ਮੇਲਾ ਕਹਿ ਕੇ ਹੀ ਮਨਾਉਂਦੀ ਹੈ। ਇਹ ਉਹ ਕੌਮ ਹੈ ਜੋ ਛੋਟੇ-ਛੋਟੇ ਸਾਹਿਬਜ਼ਾਦਿਆਂ ਅਤੇ ਮੁਕਤਿਆਂ ਦੀ ਸ਼ਹਾਦਤ ਨੂੰ ਵੀ ਜੋੜ ਮੇਲਾ ਕਹਿ ਕੇ ਮਨਾਉਂਦੀ ਹੈ। ਸ਼ਾਇਦ ਇਸੇ ਲਈ ਇਤਿਹਾਸ ਦੀ ਸਭ ਤੋਂ ਖੂਨੀ ਵੰਡ ਅਤੇ ਦਰਦਨਾਕ ਦੰਗਿਆਂ ਨੂੰ ਸਹਿਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਵੀ ਇੱਕ ਖੁਸ਼ ਦਿਲ, ਹੱਸਦੀ ਖੇਡਦੀ ਕੌਮ ਹੀ ਮੰਨੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਸ਼ਾਇਦ ਇਸੇ ਲਈ ਇਤਿਹਾਸ ਦੀ ਸਭ ਤੋਂ ਖੂਨੀ ਵੰਡ ਅਤੇ ਦਰਦਨਾਕ ਦੰਗੇ ਸਹਿਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਵੀ ਇੱਕ ਖੁਸ਼ ਦਿਲ, ਹੱਸਦੀ ਖੇਡਦੀ ਕੌਮ ਹੀ ਮੰਨੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਅੱਜ ਆਪਣੀ ਹੀ ਚੁਣੀ ਸਰਕਾਰ ਕੋਲੋਂ ਆਪਣੀ ਹੀ ਰਾਜਧਾਨੀ ਵਿੱਚ ਜਾ ਆਪਣੀ ਗੱਲ ਮਨਵਾਉਣ ਤੁਰੇ, ਪਰ ਕਿਸੇ ਸਰਹੱਦ 'ਤੇ ਜਾ ਰੁਕੇ। ਇਸ ਦੇਸ਼ ਦੀਆਂ ਸਰਹੱਦਾਂ ਬਾਰੇ ਤਾਂ ਪਤਾ ਹੀ ਸੀ, ਪਹਿਲੀ ਵਾਰ ਆਪਣੀ ਹੀ ਰਾਜਧਾਨੀ ਦੇ ਬਾਰਡਰਾਂ 'ਤੇ ਨਾ ਅਤੇ ਉੱਥੇ ਵਿਛੀਆਂ ਤਾਰਾਂ ਅਤੇ ਡੂੰਘੇ ਪੁੱਟੇ ਟੋਏ ਵੇਖੇ। ਇਹ ਕਿਸਾਨ, ਖੇਤਾਂ 'ਤੇ ਮਜ਼ਦੂਰ, ਨਾ ਕਿਸੇ ਧਰਮ ਦੀ ਪਹਿਚਾਣ ਮੰਗਣ, ਨਾ ਕੋਈ ਆਪਣਾ ਵੱਖ ਰਾਜ ਮੰਗਣ, ਇਹ ਤਾਂ ਆਪਣੇ ਹਿੱਸੇ ਆਈ ਜ਼ਮੀਨ ਉੱਤੇ ਆਪਣੇ ਹੱਕ ਅਤੇ ਮਾਣ ਦੀ ਕਮਾਈ ਮੰਗਣ। ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਹਿੱਸੇ ਦਾ ਹੱਕ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਬੁੱਕਲ ਵਿੱਚ ਬੰਨ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵਾਪਸ ਘਰਾਂ ਦੇ ਨਿੱਘ ਵੱਲ ਤੋੜ ਦੇਵੋ। ਇੱਕ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਖਜ਼ਾਨੇ ਨਾ ਸਹੀ, ਪਰ ਦੇਸ਼ ਦੀ ਝੋਲੀ ਅੰਨ ਅਤੇ ਦੁਆਵਾਂ ਨਾਲ ਜ਼ਰੂਰ ਭਰ ਸਕਦੇ ਹਨ। ਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਹੀ ਦਸੰਬਰ 12 ਨੂੰ ਲਿਖੀ ਸੀ, 21 ਪੂਰੇ ਸਾਲ ਬਾਅਦ, ਜਦੋਂ ਕਿ ਕਿਸਾਨ ਮੋਰਚਾ ਮੁੱਕਿਆ ਸੀ ਅਤੇ ਵਾਪਸ ਆਏ ਸੀ, ਔਰ ਧਨੀ ਰਾਮ ਚਾਤਰਿਕ ਜੀ ਦੀ ਕਵਿਤਾ ਤੋਂ ਹੀ ਪ੍ਰੇਰਿਤ ਹੋ ਕੇ ਲਿਖੀ ਸੀ ਇਹ। ਸੋ ਇਹ ਸੀ ਕਿ ਟੈਂਟ ਤੰਬੂ ਸਾਂਭ, ਲੰਗਰ ਵੰਡ ਛੱਕ ਕੇ, ਹਾਕਮਾਂ ਅਤੇ ਸ਼ਾਹਾਂ ਨਾਲ ਹਿਸਾਬ ਪੱਕ ਕੇ, ਗਰਮੀ ਦੀ ਕਹਿਰ ਅਤੇ ਸਿਆਲ ਕੱਟ ਕੇ, ਸਬਰ ਸਿੱਦਕ ਦਾ ਸੁਨੇਹਾ ਛੱਡ ਕੇ, ਬਿਮਾਰੀਆਂ ਦੇ ਝੱਖੜ ਚੱਲ ਕੇ, ਜਿੱਤ ਦੀ ਅਨੋਖੀ ਮਿਸਾਲ ਰੱਖ ਕੇ, ਪੱਗ ਝੱਗਾ ਚਾਦਰਾਂ ਆਪਣੀਆਂ ਸਾਂਭ ਕੇ, ਟਰੈਕਟਰਾਂ ਨੂੰ ਮੁੜ ਧੋ ਸਵਾਰ ਕੇ, ਦੁਨੀਆ ਦਾ ਪਿਆਰ ਲੈ ਆਨੰਦ ਛਾ ਗਿਆ, ਮਾਰਦਾ ਦਮਾਮੇ ਜੱਟ ਮੁੜ ਘਰ ਆ ਗਿਆ, ਮਾਰਦਾ ਦਮਾਮੇ ਜੱਟ ਮੁੜ ਘਰ ਆ ਗਿਆ। मुबारक ये आफ्ताब सा चेहरा, लम्हा लम्हा किताब सा चेहरा। हो मुबारक ये आफ्ताब सा चेहरा, लम्हा लम्हा किताब सा चेहरा, बन के खुशबू महक रहा है आज, बज़्म गुल में गुलाब सा चेहरा। क्या बात है, क्या खूबसूरती बात है। जब उस 18 साल की उम्र में, 22 साल की उम्र में जब शायरी करते हैं, लिखते हैं, तो बड़ी साफ साफ सीधी सीधी बात लिखते हैं। तो उसमें तो वैसे ही उस समय मैंने 2-4 लाइनें लिखी थी। गज़ल पूरी याद नहीं है, लेकिन मैं 4 लाइनें याद है, मैं सुनाता हूँ कि मेरे दोस्त जिंदगी भर, ये समझ कर लगेगा कि बात बन गई होगी, कि मेरे दोस्त जिंदगी भर मुझे यूं ही प्यार करना, मेरे दोस्त जिंदगी भर मुझे यूं ही प्यार करना, मैं तुम्हें दगा न दूंगा, मेरा एतबार करना। मेरे दोस्त जिंदगी भर मुझे यूं ही प्यार करना, मैं तुम्हें दगा न दूंगा, मेरा एतबार करना। अगर कोई करम करो तो जरा शानदार करना,
अगर कोई कर्म करो तो जरा शानदार करना। अगली लाइन सुन के मेरा कैरेक्टर इमेजिनेशन मत करना कि मेरे दोस्त जिंदगी भर मुझे यूं ही प्यार करना, मैं तुम्हें दगा न दूंगा, मेरा एतबार करना। अगर कोई कर्म करो तो जरा शानदार करना, मुझे घर बुला के अपने मुझे खूब प्यार करना। लेकिन अब तो वो हो गया, नया साल आने वाला है कि नए साल पे मैं आपको थोड़ा सा कुछ सुनाता हूँ कि मैं कुछ और सुनाने आया था, कशिश ने कहा कि अपनी सुनाना, तो मैं अब नया साल आने वाला है तो उस समय तो हम होंगे नहीं इकट्ठे, तो आप सोच लो कि 1 तारीख है, तो उस पर एक छोटी सी कविता मैं आपको सुनाता हूँ कि आज नए साल का नया दिन है। जियो शायरों का कैसा नया साल होता है कि आज नए साल का नया दिन है या 1 तारीख है और नया साल है। खैर जो भी बहरहाल है, अपनी तो एक ही धुन है, एक ही ताल है, एक ही टेक है। आज नए साल के नए माह की तारीख एक है, नई सुबह है, मन में भय है क्योंकि ये तय है। जो गृहस्थी के लोग होंगे वो कनेक्ट करेंगे। नई सुबह है, मन में भय है क्योंकि ये तय है कि सुबह अखबार वाला भी आएगा। नई सुबह है, मन में तय है, मन में भय है क्योंकि ये तय है कि सुबह अखबार वाला भी आएगा और दूध वाला तो कान खाएगा ही खाएगा, क्योंकि पिछले महीने भी कुछ नहीं दिया था। खैर पिछली बार तो किस तुक्का चल गया था वह टल गया था, लेकिन अब की बार नहीं टलेगा और इस साल नए साल की नई सुबह मैं उसे खलूंगा, वो मुझे खलेगा। इस नए साल की नई सुबह मैं उसे खलूंगा, वो मुझे खलेगा। क्यों ना इस खल प्रसंग से कहीं दूर जाया जाए। यही सोचकर हम अपने एक मित्र के घर गए। मित्र के घर गए कि हो जाए लगे हाथ नए साल की बधाई। यही सोचकर हमने कुंडी खड़खड़ाई। जैसे ही हमने कुंडी खड़खड़ाई, अंदर से आवाज आई। आवाज क्या आई? किसी ने सरासर कोसा, अरे इस दूध वाले को कल तक कभी नहीं था भरोसा। आवाज क्या आई? किसी ने सरासर कोसा, अरे इस दूध वाले को कल तक कभी नहीं था भरोसा। अरे 10 किलो दूध के पैसों में कौन से अपने भाग जाग जाते, हम क्या कल तक कौन सा मकान छोड़कर भाग जाते। ओ पप्पू इसको कहे कि अपने पैसे फिर कभी ले जाए। ओ पप्पू इसको कहे कि अपने पैसे फिर कभी ले जाए। और मुझे पूछे तो कहना पापा तो कल शाम से घर ही नहीं आई। इतना सुनकर दूधिये को मिली नए साल की बधाई खुद सुनकर, इतने ही समझकर खैर हम लौट आए उल्टे पैर। लौटते वक्त सोचा कि क्यों न फोन पर दे दूं जूली को भी नए साल की बधाई। क्यों ना फोन पर जूली को भी दे दूं नए साल की बधाई। और यही सोचकर हमने फोन जूली को मिलाया। यही सोचकर हमने फोन जूली को मिलाया। हमें क्या मालूम उधर फोन जूली की मां ने उठाया। यही सोचकर हमने फोन जूली को मिलाया। हमें क्या मालूम कि फोन उधर जूली की मां ने उठाया। हेलो कौन? हेलो। अब हमने तो जूली समझ कर कह दिया, पहचाना नहीं डियर तुम्हारा क्लास फेलो। और अब इसके बाद तो हमारी आंखों के सामने अंधेरा ही छा गया कि उनको अपना 30 साल पुराना कोई क्लास फेलो याद आ गया। और इसके बाद तो हमारे सामने अंधेरा ही छा गया कि उनको 30 साल पुराना अपना कोई क्लास फेलो याद आ गया। बोले अब भी 30 साल पुरानी बात दोहरा रहे हो। अब भी 30 साल पुरानी बात दोहरा रहे हो। बच्चों को कैसे मुंह दिखा रहे हो? बच्चों को कैसे मुंह दिखा रहे हो? अरे अब तो ये बात पुरानी हो गई, तुम अपने घर के हो गए, मैं अपने घर की हो गई, अब भी पुरानी बात दोहरा रहे हो। अब इतना सुनने के बाद हमने रिसीवर छोड़ दिया और अपना मुंह अपने घर की तरफ को मोड़ लिया। मलाल है हम कवियों की जिंदगी का तो यही पहला दिन है और यही नया साल है।
एक और कविता जो मुझे बड़ी अजीज है, मैंने अपनी यूनिवर्सिटी के टाइम में लिखी थी, लेकिन वो मुझे कभी कभी याद आती है, कहीं छपी नहीं, तो मैं सुनाता हूँ कि हाल फुरकत का कभी उनसे सुनाया न गया, हाल फुरकत का कभी उनसे सुनाया न गया, दिल का दिल ही में रहा, होठों पे कभी लाया न गया। हाल फुरकत का कभी उनसे सुनाया न गया, दिल का दिल ही में रहा, होठों पे कभी लाया न गया। ताबे जमाल दीद आज मुझ में भी तो नहीं, ताबे जमाल दीद आज मुझ में भी तो नहीं, क्या गिला उनसे जो पर्दा उठाया न गया। हमने भूल कर भी न किया याद कभी तुमने मुझे, भूल कर भी न किया याद कभी उसने मुझे, भूल कर भी किया न याद कभी उसने मुझे, भूल कर भी कभी मुझसे वो भुलाया न गया। और हमने क्या क्या न किया आपकी उल्फत के लिए, हमने क्या क्या न किया आपकी उल्फत के लिए, आपसे हाथ रफाकत का बढ़ाया न गया। एक और मैं पुरानी एक गज़ल सुनाता हूँ, हिंदी में लिखी हुई है कि एक टुकड़ा ही सही आसमां मेरा भी था, एक टुकड़ा ही सही आसमां मेरा भी था, उन दिनों की बात है जब ये जहां मेरा भी था। वो बुझाएं मैं जलूं ये कश्मकश दोनों में थी, वो बुझाएं मैं जलूं ये कश्मकश दोनों में थी, इम्तिहान उनका तो था ही पर इम्तिहान मेरा भी था। आग चारों ही तरफ थी और मुझको डर था ये कि इस आग के दरमियां एक मकान मेरा भी था। और जब उम्र तन्हा काट ली तो दिल ने मेरे यूं कहा, जब उम्र तन्हा काट ली तो दिल ने मेरे यूं कहा, इस जहां में कोई न कोई हमनवा मेरा भी था, इस जहां में कोई न कोई हमनवा मेरा भी था। एक छोटी सी और बस एक सेकंड, ये मेरी नहीं है, ये मेरी नहीं है, मुझे बड़ी पसंद है गज़ल, ये मेरी नहीं है, मुझे पसंद है, ये गाए है कि एक मिनट बस कि कोई गेसु कोई आंचल मुझे आवाज न दे, कोई गेसु कोई आंचल मुझे आवाज न दे, अब किसी आंख का काजल मुझे आवाज न दे। हम हैं खामोश तो खामोश ही रहने दो हमें, कोई आहट कोई हलचल हमें आवाज न दे। हमने तन्हाई को महबूब बना रखा है, राख के ढेर में शोलों को दबा रखा है। रास आए न कभी प्यार के हालात हमें, रास आए न कभी प्यार के हालात हमें, दिल के इस खेल में हर बार हुई मात हमें, क्या करेंगे कहाँ जाएंगे और किधर जाएंगे, दे गई अब भी दगागर ये मुलाकात हमें, बस इसी सोच ने दीवाना बना रखा है, राख के ढेर में शोलों को दबा रखा है। फिर पुकारा है मोहब्बत ने हमें क्या कीजिए, फिर पुकारा है मोहब्बत ने हमें क्या कीजिए, दी सदा हुस्न की जन्नत ने हमें क्या कीजिए, जिसके साए से भी अक्सर हमें डर लगता था, छू लिया फिर उसी हसरत ने हमें क्या कीजिए। पर हमने जज्बात से दामन को बचा रखा है, राख के ढेर में शोलों को दबा रखा है, राख के ढेर में शोलों। शुक्रिया। तेरे ते एतबार नहीं किया जा सकता, झूठा है ना प्यार नहीं किया जा सकता, ਇਹ ਸੌਦੇ ਤੇ ਉੱਕੇ ਪੁੱਕੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਦਿਲ ਦਾ ਕਾਰੋਬਾਰ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਜਾ ਸਕਦਾ, ਤੇ ਚੁੱਪ ਕਰ ਸਾਨੂੰ ਚਿਹਰੇ ਵੜਨੇ ਆਉਂਦੇ ਨੇ, ਅੱਖਰਾਂ ਵਿੱਚ ਇਜ਼ਹਾਰ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਜਾ ਸਕਦਾ, ਤੇ ਦਿਲ ਦੇ ਮਨ ਲਈ ਕਮਲਾ ਹੋਇਆ ਫਿਰਨਾ ਹੈ, ਤੈਨੂੰ ਤੇ ਇਨਕਾਰ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਜਾ ਸਕਦਾ, ਤੈਨੂੰ ਤੇ ਇਨਕਾਰ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਕਿ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਵੀ ਵਾਹ ਪਿਆ ਹੈ, ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਵੀ ਵਾਹ ਪਿਆ ਹੈ ਉਹੀ ਲਾਉਂਦਾ ਦਾ ਪਿਆ ਹੈ, ਪਰ ਡੰਗਰ ਵੀ ਤੇ ਉਧਰ ਗਏ ਨੇ ਜਿੱਧਰ ਬਹੁਤਾ ਘਾਹ ਪਿਆ ਹੈ, सोच के नहीं सनखियां लाइया मुद्दे मूंह हुण जा पिया है, ते साडा छल्ला मोड़ दे सानू, तेरा छल्ला आ पिया है, ते एक सज्जन नहीं सांभिया जांदा, एक सज्जन नहीं सांभिया जांदा, उधर गोगिया गाह पिया है, उधर गोगिया गाह पिया है। जनाब
20 आ जाते ने, चंद जनाब 20 आ जाते ने, विच तलाब 20 आ जाते ने, देवे ते सही अल्लाह दौलत, फिर हिसाब 20 आ जाते ने, ते चंगे ने ते साम के रखो, चंगे ने ते साम के रखो, वक्त खराब 20 आ जाते ने, ते हुसन का बहुता मान ना करना, हुसन का बहुता मान ना करना, विकन गुलाब 20 आ जाते हैं, विकन गुलाब 20 आ जाते हैं। नज़म का सरलेख है, दिल तो ही लै गया है, तुसी बोलोगे नाल दा सारे, दिल तो ही लै गया है। हाँ कि कहते सां जद चावें सानू, कहते सां जद चावें सानू, राहे छड़ दी भावें सानू, पर कोई सानू गल ना आखी, फिर भी जग दे सावें सानू, इहो जी गल कह गया है, दिल तो ही लै गया है, दिल तो ही लै गया है कि सज्जणा दर्द वंडावण दी थां, सज्जणा दर्द वंडावण दी थां, सानू सीने लावण दी थां, औखा वेला आया ते तू, सब तो पहला आवन दी थां, सब तो पिछे रह गया है, दिल तो ही लै गया है कि गम दे सानू नाग लड़ा के, साडे विच विछोड़े पा के, जिन्ना रज रज जशन मनाए, उन्हां लोकां दे विच जाके, जेड़े दिन दा बह गया है, दिल तो ही लै गया है कि थैंक यू कि एक अद्धी मजबूरी दा भी, कुछ लम्मियां दी दूरी दा भी, खौरे केड़े दुखों होई, संधू अख संधूरी दा भी, पुट्ठा मतलब लै गया है, दिल तो ही लै गए। वो कह रहे सी यार सानू भी नाल ही लै जाओ, मैं कहा सानू लाहौर लै जाओ तुसीं, मतलब कि इन्ना याद कीता सी असीं उन्हां नूं, इन्नी खिच है, इन्नी मुहब्बत है, ते उन्हां दा ही शेर देखना कि रंगां दी मजबूरी रह गई, रंगां दी मजबूरी रह गई, तां तस्वीर अधूरी रह गई, इन्ना नेड़े नेड़े हो के खौरे कादी दूरी रह गई, उंज ते गल्लां बड़ियां होईयां, करनी गल जरूरी रह गई, हत्थां उत्ते पै गए छाले, पर साडी मजदूरी रह गई, ते साडा भावें कुछ नहीं बचा, साडा भावें कुछ नहीं बचा, तेरी गल ते पूरी रह गई, तेरी गल ते पूरी रह गई। पहले छोटी सी कुछ शेर बोलता हूँ, फिर पोएम सुनाऊंगा। शबे महताब की रातों में, फुल मून की नाइट्स, शबे महताब की रातों में हम तुम जब छत पर जाते थे, शबे महताब की रातों में हम तुम जब छत पर जाते थे, मैं अपना चांद देखता रहता था जब तुम मुझको अपना चांद दिखाते थे। हो सके तो माफ कर देना मेरी गुस्ताखियां, हर वक्त जिक्र उसका एक आदत सी हो गई है। हो सके तो माफ कर देना मेरी गुस्ताखियां, हर वक्त जिक्र उसका एक आदत सी हो गई है। चर्चे तब थे अब बन गए हैं काफिया, चर्चे तब थे अब बन गए हैं काफिया, तब इश्क था अब इबादत सी हो गई है। थैंक यू। अब कुछ पोएम सुनाता हूँ जी। एक लेखक है, शायर है, उसके तो बस लफ्ज़ हैं। सो जहाँ से शुरू किया था, टाइटल है लफ्ज़ों का काफिला। लफ्ज़ों का काफिला मेरा, ना मंजिल ना रास्ता, मसाफात साथ तुम भी चलो, मसाफात है सम डिस्टेंस, मसाफात साथ तुम भी चलो, तुम्हें लफ्ज़ों का वास्ता। लफ्ज़ों से बनी ये कलम लिखती मेरी कहानी, अनजान सी दास्तां मेरी अनजानों ने ही पहचानी। अब सारों की ज़ुबां में दर्ज है, ज़ुबां की हैसियत कहाँ। अब सारों की ज़ुबां में दर्ज है, ज़ुबां की हैसियत कहाँ। लहू अश्क अर्क की स्याही से लिखा है मैंने ये जहां। लफ्ज़ों के काफिले में मेरे हम कदम ऐसे भी सवार हैं, बेदब हैं दुनिया के लिए मेरे तो वफादार हैं। हाथ पिचकारने की नहीं, हाथ पिचकारना इज जस्ट स्मॉल फ्लर्टेशन। हाथ पिचकारने की नहीं, थामने की निसार देता हूँ। होगा खंजर तेरे हाथों में, मैं फिर भी सलाम देता हूँ। लफ्ज़ों का काफिला मेरा, ना मंजिल ना रास्ता, मसाफात साथ तुम भी चलो, तुम्हें लफ्ज़ों का वास्ता। थैंक यू। और मुझे बहुत जेलसी होती है, सब एक्सटेम्पो बोल रहे हैं सब कुछ, मैं तो लिख के भूल जाता हूँ। मैं पूरा लिख के भूल जाता हूँ, इसीलिए कविता का भी नाम है मैं लिख के भूल जाता हूँ। थैंक यू। महफिलों में क्यों साथ लाता हूँ अपनी किताब,
नाकाम आशिक का क्यों मिला है मुझको खिताब। मेरे शेर काफिए और उसको लिखे मोहब्बत के हर्फ अक्सर मैं लिख के भूल जाता हूँ। क्यों जहन में आते ही वो जज्बात लिख देता हूँ कलम से बीती हर बात। दिल की गहराइयों की यादों की धुंध को, दिल की गहराइयों की यादों की धुंध को लफ्ज़ों की हवा से हटाता हूँ, अक्सर मैं लिख के भूल जाता हूँ। लिख देता हूँ अपनी नाकामियों के हिसाब, रोज़ पहन लेता हूँ दुनियादारी का नकाब। खुली पलकों से देखे मेरे हर ख्वाब को, खुली पलकों से देखे मेरे हर ख्वाब को उम्मीदों की दरी के नीचे खुद ही छुपाता हूँ, अक्सर मैं लिख के भूल जाता हूँ। लिख देता हूँ वो जो ना हासिल हुआ, हसरतों का हर खिताब लफ्ज़ों से ही कामिल हुआ। लफ्ज़ों में बसे मेरे पूरे जहान को अक्सर मैं लिख के भूल जाता हूँ। एक और सुना दे। थैंक यू। टाइटल है जी, क्योंकि मैं नाराज था। कैसे गाता तुम्हारी वो गजल, मेरे लफ्जों में अब कहाँ था फजल। फजल इज ग्रेस। अब ना ही वो सुर ना वो साज था, क्योंकि मैं नाराज था। तुमसे शिकवा ना कोई गिला है, अपने लबों को खुद ही तो मैंने सिला है। ये जलजला भी तो बेआवाज था, क्योंकि मैं नाराज था। जज्बात कहने का मुझ में भी दम होता, आंसू बह जाते तो शायद कम ना सोता। जख्म मेरा भी तो नासाज था, क्योंकि मैं नाराज था। कैसे इसका अक्स संवरता, ताना बाना एक नहीं था। कैसे अपना वक्त बदलता, इरादा इसके नेक नहीं था। वक्त से उम्मीद ही कैसी, वक्त ही तो जालसाज था, क्योंकि मैं नाराज था। कुछ रोज पहले फिर हम मिले थे, गुफ्तगू बेशुमार पर लब सिले थे। मौसम खिजां का फिर भी फूल खिले थे, मौसम खिजां का फिर भी फूल खिले थे। मुस्कुराहट में तुम्हारी छुपा मेरा ही तो राज था, अब मैं कहाँ नाराज था। थैंक यू जी। से बोलो, जोर से क्लैपिंग मारो सबके लिए। द थिंग इज दैट हर कवि को, हर राइटर को इतना तो होता है कि दूसरे को प्रोत्साहन दो। तो पहले एक मोहब्बत से बड़ी कविता कि काफिर को मोहब्बत हो गई, कि काफिर को मोहब्बत हो गई, किसी के लिए इबादत करने की चाहत पैदा हो गई। कि काफिर को मोहब्बत हो गई, किसी के लिए इबादत करने की चाहत पैदा हो गई। हर आहट पर उस चांद से चेहरे को देखने की चाहत पैदा हो गई। जो कभी हकीकत में जीते थे, उनको ख्वाबों में रहने की आदत हो गई। कि अब हम मोहब्बत से थोड़ी बाहर निकल आए। बताइए, मोहब्बत तो एक कांच है, जो आईना है, जो 1 मिनट में टूट जाता है। हकीकत कुछ और होती है। हकीकत में हम सबको हेल्प करनी चाहिए। आई बिलीव सबको अपने अच्छे वक्त में। लोग कहते हैं कि बुरे वक्त की हेल्प, और मेरे हिसाब से जब आपका अच्छा वक्त हुए ना, तब सबकी हेल्प करनी चाहिए। कि उसी के लिए ऊपर मैंने लिखा था, चांदी की असलियत उसके कालेपन में झलकती है। चांदी की असलियत उसके कालेपन में झलकती है, और किसी इंसान की सीरत उसके अच्छे वक्त पे दिखाई देती है। कि चांदी की असलियत उसके कालेपन में झलकती है, और किसी इंसान की सीरत उसके अच्छे वक्त पे दिखाई देती है। उसकी कमाई हुई दौलत में से, कितनों की भलाई होती है, कि अपनी तकदीर सवारते हुए उसके हाथों कितने औरों की तकदीर संवरती है।
दिस इज द ट्रुथ ऑफ लाइफ एंड आई फॉलो इट। कि किसी ने मेरी तकदीर संवारी है तो मैं और 6 बंदों की तकदीर संवारूं। कि उत्साह का समंदर कभी खत्म होता नहीं, कि उत्साह का समंदर कभी खत्म होता नहीं, कि उसकी मोहब्बत का मंजर कभी सिमटता नहीं, कि उत्साह का समंदर कभी खत्म होता नहीं, कि उसकी मोहब्बत का मंजर कभी सिमटता नहीं, कि दर्द उसके दिल को भी छूता कहीं, कि दर्द उसके दिल को कहीं छूता कहीं, कि सौगात में कोई अपना दिल किसी को देता नहीं। काम आने पर, कि काम आने पर कोई यमला ही काम करता कहीं। ध्यान से सुनिएगा कि काम आने पर कोई यमला काम करता कहीं। जिसको फितूर है कुछ पाने का, जिसको फितूर है कुछ पाने का, इतिहास के पन्ने बदलता वही। ये आखिरी है, मैंने कुछ अपने लिए ही लिखी थी। इसका टाइटल है चेहरे बदल बदल के। दिस इज अ ट्रुथ कि हम सब, सॉरी टू से, कि हम लोग सब अपने शक्लें बदलते रहते हैं अपना, कि हम कहीं कुछ और है कहीं कुछ और है। तो उस पे लिखी थी, चेहरे बदल बदल के मैंने देखा है, कि चेहरे बदल बदल के मैंने देखा है, फिर भी क्यों मुझे अपना मासूमियत से भरा चेहरा भाता है। कि चेहरे बदल बदल के मैंने देखा है, फिर भी क्यों मुझे अपना मासूमियत से भरा चेहरा भाता है। कि चांद को आज भी मामा कह, कि चांद को आज भी मामा कह, चांदी के चम्मच से मुझे खाना भाता है। बढ़ती उम्र में भी, कि बढ़ती उम्र में भी मुझे खिलौनों से खेलना भाता है। कि बढ़ती उम्र में भी मुझे क्यों खिलौनों से खेलना भाता है। लोगों के बदलते रंगों को देख मुझे अपना सांवला रंग ही, कि बदलते रंगों को देख, लोगों के रंगों को देख अपना सांवला रंग ही मुझे भाता है। कि मैंने चेहरे बदल बदल के देखा है, फिर भी मुझे अपना मासूमियत से भरा चेहरा भाता है। भागती हुई जिंदगी में क्यों, भागती हुई जिंदगी में क्यों मुझे ठहराव पसंद आता है। कि भागती हुई जिंदगी में क्यों मुझे ठहराव पसंद आता है। आईने के सामने आज भी मुझे अपना कल नहीं, कि आईने के सामने मुझे क्यों अपना कल नहीं आज ही नज़र आता है। कि मैंने चेहरे बदल बदल के देखा है, फिर भी क्यों मुझे अपना बोलो मासूमियत से भरा चेहरा भाता है। वाकफ से ज़्यादा मुझे अजनबियों का साथ भाता है। वाकफ के साथ मुझे अजनबियों का संग भाता है। बेबस जिंदगियों को क्यों मुझे संवारना अच्छा लगता है। कि मैंने चेहरे बदल बदल के देखा है, कि मुझे क्यों अपना मासूमियत से भरा चेहरा भाता है। थैंक यू। और जोर से तालियां सबके लिए मारा करो। पता नहीं ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੇਰਾ ਕਿੱਸਾ ਹੈ ਕਿਹੋ ਜਿਹਾ ਲੱਗੇਗਾ। ਤਾੜੀ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਜ਼ਰੂਰ ਮਾਰ ਦਿਓ ਜੇ ਸ਼ੇਪ ਥੋੜਾ ਬਹੁਤ ਵੀ ਕੋਈ ਚੰਗਾ ਲੱਗੇਗਾ। ਬੜਾ ਹੌਸਲਾ ਕਰਕੇ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਅੱਜ ਮੈਂ ਆ ਰਿਹਾ ਹਾਂ। ਅੱਜ ਹੱਸਦੇ ਹੱਸਦੇ ਆਪਣੀ ਦੁੱਖ ਭਰੀ ਕਹਾਣੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸੁਣਾ ਰਿਹਾ ਹਾਂ। ਅੱਜ ਹੱਸਦੇ ਹੱਸਦੇ ਆਪਣੀ ਦੁੱਖ ਭਰੀ ਕਹਾਣੀ ਸੁਣਾ ਰਿਹਾ। ਪਹਿਲਾ ਸ਼ੇਰ ਕੁਝ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੈ। ਦਿਲ ਮੇਰੇ ਤੇ ਹੁਣ ਜ਼ੋਰ ਮੇਰਾ ਨਾ ਰਿਹਾ। ਜਿਹਨੂੰ ਬੇਹਿਸਾਬ ਪਿਆਰ ਕੀਤਾ ਸੀ ਮੇਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ ਹੁਣ ਉਹ ਨਾ ਰਿਹਾ। ਉਹਦੇ ਵੱਖ ਹੋਣ ਦਾ ਗਮ ਤਾਂ ਹੁਣ ਅਖੀਰ ਤੱਕ ਰਹੂਗਾ। ਉਹ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਪਰ ਮੇਰੀਆਂ ਲਿਖਤਾਂ 'ਚ ਉਹਦਾ ਕਿੱਸਾ ਜ਼ਰੂਰ ਰਹੂਗਾ। ਦਿਲ ਮੇਰੇ 'ਚ ਉਹਦੀ ਜਗ੍ਹਾ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਤੋਂ ਆਇਆ ਨਹੀਂ ਜਾਣਾ। ਉਹਨੂੰ ਜੇਕਰ ਭਾਵੇਂ ਮੈਂ ਭੁੱਲਣਾ ਵੀ ਚਾਹਾਂ ਪਰ ਚਾਹ ਕੇ ਵੀ ਉਹਨੂੰ ਕਦੇ ਭੁਲਾਇਆ ਨਹੀਂ ਜਾਣਾ। ਚਾਹ ਕੇ ਵੀ ਉਹਨੂੰ ਕਦੇ ਭੁਲਾਇਆ ਨਹੀਂ ਜਾਣਾ। ਅੱਗੇ ਅਗਲਾ ਸ਼ੇਰ। ਉਹਦੀ ਜ਼ੁਲਫਾਂ ਦੀ ਛਾਵੇਂ ਬੈਠਾ ਕੋਈ ਹੋਰ ਹੀ ਹੋਣਾ ਏ। ਚਿਹਰੇ ਉਹਦੇ ਦੀਆਂ ਸਿਫਤਾਂ ਕਰਦਾ ਕੋਈ ਹੋਰ ਹੀ ਹੋਣਾ ਏ। ਉਹ ਵੀ ਸਮਾਂ ਲੰਘਾ ਕੇ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਨਾਲ ਕੁਛ ਹੁੰਦੀ ਹੋਣੀ ਏ। ਭੁੱਲ ਕੇ ਅੱਜ ਯਾਰਾਂ ਨੂੰ ਗਹਿਰਾਂ ਦੇ ਮੋਢੇ ਸਿਰ ਰੱਖ ਸੌਂਦੀ ਹੋਣੀ ਏ।
ਉਹਨੇ ਵੀ ਮੈਨੂੰ ਹੁਣ ਤੱਕ ਭੁਲਾ ਲਿਆ ਹੋਣਾ ਹੈ। ਮੇਰਾ ਦਿੱਤਾ ਛੱਲਾ ਲਾ ਗੈਰਾਂ ਦਾ ਦਿੱਤਾ ਛੱਲਾ ਹੁਣ ਉਹਨੇ ਪਾ ਲਿਆ ਹੋਣਾ ਹੈ। ਮੇਰਾ ਦਿੱਤਾ ਛੱਲਾ ਲਾ ਗੈਰਾਂ ਦਾ ਦਿੱਤਾ ਛੱਲਾ ਹੁਣ ਉਹਨੇ ਪਾ ਲਿਆ ਹੋਣਾ ਹੈ। ਅਗਲਾ ਸ਼ੇਰ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕੁਛ ਥੋੜ੍ਹਾ ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਸੁਣਿਓ, ਜੇ ਵਧੀਆ ਲੱਗੇ ਤੇ ਓਬਵੀਅਸਲੀ। ਮੈਂ ਲੱਖ ਦਾ ਹੈਗਾ ਸੀ ਉਹ ਕੱਖ ਦਾ ਕਰਕੇ ਚਲੀ ਗਈ। ਮੈਂ ਕਹਿਣਾ ਸੀ ਮੈਂ ਲੱਖ ਦਾ ਹੈਗਾ ਸੀ ਉਹ ਕੱਖ ਦਾ ਕਰਕੇ ਚਲੀ ਗਈ। ਮੈਂ ਕਹਿਣਾ ਸੀ ਉਹਨੂੰ ਆਪਣੀ ਬੇਗਾਨਾ ਕਰਕੇ ਚਲੀ ਗਈ। ਮੈਂ ਜਾਣ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਪੁੱਛਦਾ ਰਹਿ ਗਿਆ ਉਹ ਬਿਨਾਂ ਦੱਸੇ ਚਲੀ ਗਈ। ਮੈਂ ਅਰਜ਼ ਕਰਦਾ ਰਹਿ ਗਿਆ ਉਹ ਬਿਨਾਂ ਇਰਸ਼ਾਦ ਕਹੇ ਚਲੀ ਗਈ। ਮੈਂ ਅਰਜ਼ ਕਰਦਾ ਰਹਿ ਗਿਆ ਬਿਨਾਂ ਇਰਸ਼ਾਦ ਕਹੇ ਚਲੀ ਗਈ। ਇਹ ਲਾਸਟ ਸ਼ੇਰ ਹੈ, ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇੱਕ ਰੋਮਾਂਟਿਕ ਸ਼ੇਰ ਹੋਊਗਾ ਬਸ। ਸੱਚੇ ਦਿਲੋਂ ਹੋਏ ਇਸ਼ਕ ਨੂੰ ਭੁੱਲਣਾ ਬਹੁਤ ਔਖਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਇਸ਼ਕ 'ਚ ਮਿਲਿਆ ਧੋਖਾ ਸਹਿਣਾ ਬਹੁਤ ਔਖਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਜੁਦਾ ਹੋ ਗਏ ਯਾਰ ਤੋਂ ਇਕੱਲਿਆ ਰਹਿਣਾ ਬਹੁਤ ਔਖਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਗਮ ਨਾਲ ਭਰੇ ਟੁੱਟੇ ਦਿਲ ਨੂੰ ਜੋੜਨਾ ਬਹੁਤ ਔਖਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਬਿਤਾਉਣ ਬਾਰੇ ਸੋਚਿਆ ਹੋਵੇ ਉਹਦੇ ਬਗੈਰ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਜੀਣਾ ਬਹੁਤ ਔਖਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਤਾਂ ਹੀ ਕਹਿਣਾ ਜੇ ਇਸ਼ਕ ਸੱਚੇ ਦਿਲੋਂ ਹੋਇਆ ਹੋਵੇ ਉਹਨੂੰ ਨਿਭਾਇਓ ਜ਼ਰੂਰ, ਕਿਉਂਕਿ ਸੱਚੇ ਦਿਲੋਂ ਹੋਏ ਇਸ਼ਕ ਨੂੰ ਭੁੱਲਣਾ ਬਹੁਤ ਔਖਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਸੱਚੇ ਦਿਲੋਂ ਹੋਏ ਇਸ਼ਕ ਨੂੰ ਭੁੱਲਣਾ ਬਹੁਤ ਔਖਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਇਹ ਲਾਸਟ ਸ਼ੇਰ ਆ। ਆਵਾਜ਼ ਸੁਣ ਉਹਦੀ ਚਿੜੀਆਂ ਵੀ ਚਹਿਕਾਣਾ ਬੰਦ ਕਰ ਜਾਣ। ਲੰਘੇ ਜੇ ਕਿਸੇ ਬੁਝੇ ਫੁੱਲ ਦੇ ਅੱਗੋਂ ਉਹ ਫੁੱਲ ਫਿਰ ਖਿੜ ਤੋਂ ਦੁਬਾਰਾ ਸੋਹਣੇ ਲੱਗਣ ਲੱਗ ਜਾਣ। ਦੇਖ ਉਹਦੇ ਚਿਹਰੇ ਦੀ ਚਮਕ ਚੰਨ ਵੀ ਚਮਕਣਾ ਭੁੱਲ ਜਾਵੇ। ਜੇ ਬੈਠੇ ਸ਼ੀਸ਼ੇ ਦੇ ਅੱਗੇ ਸ਼ਿੰਗਾਰ ਕਰੀ ਸੁਰਖੀ ਬਿੰਦੀ ਵੀ ਉਹਦੇ ਅੱਗੇ ਸ਼ਰਮਾ ਜਾਵੇ। ਦੇਖ ਉਹਨੂੰ ਬ੍ਰਹਮ ਦੀ ਕਲਮ ਵੀ ਬਸ ਇਹੋ ਕਹੀ ਜਾਵੇ ਕਿ ਜੇ ਦੇਖਣਾ ਵਾ ਧਰਤੀ ਤੇ ਸਵਰਗ ਕਿਸੇ ਨੇ ਉਹਨੂੰ ਹੱਸਦੀ ਨੂੰ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਵੇਖ ਆਵੇ। ਕਿ ਜੇ ਦੇਖਣਾ ਵਾ ਧਰਤੀ ਤੇ ਸਵਰਗ ਕਿਸੇ ਨੇ ਉਹਨੂੰ ਹੱਸਦੀ ਨੂੰ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਵੇਖ ਆਵੇ। ਥੈਂਕ ਯੂ ਸੋ ਮਚ।